छींक का आना शुभ है या अशुभ? आपको बता दें कि घर से बाहर निकलते ही आपको छींक आ जाए तो इसका अशुभ संकेत माना जाता है। लेकिन हमेशा छींक का आना अशुभ संकेत हो ये जरूरी तो नहीं। अगर बिना बीमारी के, बिना मौसम के छींक आए तो इसका महत्व है, अन्यथा इसका कोई महत्व नहीं है। आपको बता दें कि 2 या 2 से अधिक छींक का आना शुभ माना जाता है। अगर आपको 2 से अधिक छींक आए तो इसका मतलब है कि आपके साथ शुभ होने वाला है और आपका काम बनने वाला है। तो वहीं एक छींक का आना अशुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इससे आपका काम बिगड़ सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि घर से बाहर जाते समय यदि कोई एक बार छींक दे तो 2 मिनट घर में रुक करके फिर घर से बाहर निकले।